Hello and welcome everyone. We are live and this is Unacademy's JEE channel and you're watching JEE Live Daily. Our solid team comes live daily with awesome quality content for your JEE Mains and Advanced. We are doing vectors right now. Ye vectors ka fifth episode hai. Okay, fifth lecture hai. Let me also tell you, bachcho, that again, in this session, let's aim for, it's a difficult target, but let's aim for 400 likes before this class ends. Okay, let's aim for 400 likes before this class ends. We already have 12 likes. And before we do that, let me just quickly tell you a little bit about Unacademy JEE. If you are a new student, please don't forget to subscribe. Wo lal wala button daba dena and also press on the bell icon. Again, if you want to get connected with our solid team right here, if you are not there, let me tell you, 4,000 plus students have already entered the Telegram app. Okay, and we are on this app. On this group, many important things are discussed. So, pehle isko install karo on your phone and then hit this link, tinyurl.com/JEE live chat. I hope aap sab log revise bhi kar rahe ho. On a daily basis, you are revising as well. Theek hai? Okay, 77 of you have already come. Let me tell you a little bit about Unacademy Plus also. So, again, this time is critical. And again, if you want to give that extra mile push in your preparation towards JEE, then definitely don't forget to also subscribe to Plus. Again, it is something which is quite affordable. And again, Unacademy ne isko itna affordable rakha hai ki bachcha gaon gaon mein bhi isko afford kar sakta hai. Again, the Plus platform is really awesome. Jahan pe aap personalized way mein aur bahut hi amazing tarike se, jaise questions hote hain to aap poll kar sakte ho. You can understand ki kya ho raha hai. You can learn live from us and ask questions also. And again, आपको यहाँ पे doubt solving capabilities भी मिलती हैं, okay? तो ये plus platform में यहाँ पे बहुत सारे courses चल रहे हैं, यहाँ पे हमारी JEE Live Daily की team तो पढ़ाती है, but इसके अलावा बहुत सारे reputed quota के teachers भी पढ़ाते हैं इस platform पे, और year long courses चल रहे हैं, 11th, 12th के, अभी BITSAT के भी चल रहे हैं, तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें चलती रहती हैं. If you take the subscription, everything opens for you, and that is the best part about Plus. You can choose your batch, you can choose your teachers, and इससे बढ़िया क्या ही हो सकता है. So again, this is Unacademy Plus. इसमें क्या करना, you go to Unacademy, then you go to Plus, okay, choose IIT JEE, and yahan pe bacho, this is the most important step, ki yahan pe aap 12 month ka subscription zarur lena, kyunki 12 month ka khali 2000 rupees per month aata hai, 2000 rupees per month, unlimited access to all the live classes, and again, you can, agar aapki kuch miss hoti hai, to aap replay dekh sakte ho, again, all that access is there, you can even download. ये कोड जरूर यूज कर लेना, बिकॉज़ दिस विल, इससे 10% और कम हो जाएगा, एंड मंथली कॉस्ट खाली 1800 रुपीस आती है बच्चों, खाली 1800 रुपीस, दैट इज क्लोज टू 60 रुपीस अ डे, एंड जस्ट इमेजिन पर क्लास कॉस्ट क्या आएगी, कुछ भी नहीं आएगी. सो दिस इज एग्जैक्टली, सो अगेन आपको समझ में आ गया होगा कि दिस इज नॉट फॉर प्रॉफिट, एंड यहां पे आपको बेस्ट एजुकेटर्स इन द कंट्री पढ़ाएंगे, ओके, लाइव. सो अगेन यहां पे आपको टेस्ट और इन सब की भी प्रैक्टिस बहुत अच्छी मिल जाएगी, बिकॉज़ JEE इज नाउ ऑनलाइन. अब पे ये कोड जरूर लगा देना, दिस इज अ स्पेशल कोड, बिकॉज़ इसकी वजह से आपको स्पेशल बेनिफिट्स भी मिलेंगे. दिस इज, ये हमारी टीम का कोड है JEE लाइव, इससे आपको 10% डिस्काउंट भी मिलेगा. सो अगेन एवरीवन, लेट्स गेट स्टार्टेड. अब जल्दी से स्टार्ट करते हैं वेक्टर्स का लेक्चर 5. अब हमने देखा है वेक्टर्स में डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है. लाइफ में भी स्पीड तो इंपॉर्टेंट है, बट डायरेक्शन भी इंपॉर्टेंट है. अगर स्पीड है और डायरेक्शन नहीं है तो कुछ नहीं कर सकते. सो डायरेक्शन इज एब्सोल्युटली वेरी इंपॉर्टेंट, ओके. सो गाइज, अगेन वी हैव 135 ऑफ यू वॉचिंग. अगेन प्लीज डू शेयर दिस लेक्चर राइट नाउ. लेट्स एम फॉर getting 400 likes before this class ends. Okay, let's aim for 400 likes before this class ends. Let's have a look at lecture 5. और आज हम एक problem से start करेंगे. इसमें क्या given है? कि there is a Cartesian coordinate system and there are two points Q, P and Q. तो 3D में दो coordinates हैं. अब आपको ये पूछा गया है, find PQ vector and its magnitude. अरे यार, बिल्कुल simple सवाल है. तो कैसे करेंगे? Let's actually have a look at this. तो अगर आप देखो बच्चों, please see, let's have a look at this. कि अगर आपके पास एक point है 2, 4, 4, ये एक पॉइंट है. दूसरा पॉइंट क्या है? -2, -3, -7. ओके, ये P है, ये Q है. ओके, दिस इज P, दिस इज Q. तो ऑलवेज रिमेंबर, अगर आपको PQ वेक्टर निकालना है ना, अगर आपको PQ वेक्टर निकालना है, उसका मैग्नीट्यूड ही निकालना है, तो बेसिकली आपको निकालना है PQ वेक्टर का मॉड.
तो पहले पी क्यू वेक्टर निकालना सिखाता हूं. ऑलवेज रिमेंबर इट इज फाइनल माइनस इनिशियल. अगर आपको पी क्यू निकालना है यहां से, या तो फाइनल माइनस इनिशियल करते हैं. तो अगर मैं पी क्यू निकालना चाहता हूं तो एक सिंपल ट्रिक है, दिस माइनस दिस है ना, विच विल बी 4 आई कैप, दिस माइनस दिस है ना, ये क्या होगा माइनस 3 माइनस 4, सो माइनस 7 जे कैप, 7 माइनस 4 प्लस 3 के कैप, प्लस 3 के कैप. ये क्यों आता है ये बता दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें. अब यहाँ पे इसको करो पी क्यू, पी क्यू क्या आएगा एवरी वन जल्दी से बताओ, पी क्यू का मैग्नीट्यूड क्या होगा, 4 square प्लस 7 स्क्वायर प्लस 3 स्क्वायर. खाली यूनिट्स डिजिट से हो रहा है क्या, यूनिट्स डिजिट देख लो, यहाँ पे 9 है, फिर यहाँ पे 9 है और यहाँ पे 6 है ना, 996 क्या आएगा 74, 996 से 14 आता है, तो बेसिकली 4 आना चाहिए, तो बेसिकली डी ऑप्शन होगा हमारा आंसर. ठीक है, क्योंकि सब कुछ अंडर रूट में दे रखा है तो ये 74 के बराबर आएगा, आप देख सकते हो. ओके, तो इसका आंसर है 74 यूनिट्स. बट यार एक और चीज़, एवरीवन प्लीज हैव अ लुक, इसको समझते कैसे हैं कि यार ये वही है. अब एवरीवन प्लीज हैव एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ दिस कि यार अगर दो कोऑर्डिनेट्स हैं है ना, और ये फाइनल माइनस इनिशियल क्यों होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और ये मैंने मल्टीपल टाइम्स कराया है आपको. तो यार इसको ऐसे समझो, ठीक है, इसको ऐसे समझो, ये आपका कार्टेशियन प्लेन है, ठीक है, ये आपका कार्टेशियन प्लेन है और ये रहा आपका एक्स, ये रहा आपका वाई, ब्लैक स्क्रीन पे आ गए. अब ये रहा आपका ओरिजिन, ओके, उस ट्रिक का प्रूफ बता रहा हूँ, ओके. और अगर ये एक पॉइंट है, ये कोऑर्डिनेट है ना, तो आपको एक्स वन वाई वन जेड वन से एक्स टू वाई टू जेड टू का वेक्टर निकालना है, ओके. अगर इसका वेक्टर निकालना है तो पहले इसका पोजिशन वेक्टर लिखो. एवरी वन प्लीज वॉच, अरे यार मिट गया, कोई टेंशन नहीं है, फिर से बना लेते हैं जल्दी से. ठीक है, तो ये आपका पॉइंट वन है, ये आपका पॉइंट टू है, ठीक है, एक्स वन वाई वन जेड वन, और ये क्या है एक्स टू वाई टू जेड टू, ठीक है. और अगर आपको एवरीवन वॉच, ये ओरिजिन है 0,0,0, ठीक है, ये आपका ओरिजिन है, ये एक्स वाई जेड है, ठीक है, ये एक्स है, ये वाई है. तो ये वेक्टर अगर आपको निकालना है, ठीक है, इफ़ यू वांट टू फाइंड आउट दिस वेक्टर, ओके, आपको ये वेक्टर निकालना है, तो यार अगर आप इस पोजीशन वेक्टर को लिखोगे और इस पोजीशन वेक्टर को लिखोगे, प्लीज सी, इस ये पोजीशन क्या है x2 y2 z2, तो ये पोजीशन वेक्टर क्या होगा x2 i कैप प्लस y2 j कैप प्लस z2 k कैप, यही होगा, ओके. तो ये वो वेक्टर होगा, ये वाला वेक्टर क्या होगा x1 i कैप प्लस x2 j कैप प्लस x3 k कैप. अब यार आपके पास ये वेक्टर है, ये वेक्टर है, तो ये कैसे निकलेगा v वेक्टर, दिस विल बी, अब यार आपको दिख रहा है, याद है मैंने आपको बताया था, दिस प्लस दिस, दिख गया, दिस प्लस दिस इज दिस. अगर ये स्टार्ट है, ध्यान से देखो, अगर ये स्टार्ट है और ये एंड है, ठीक है, सो दिस प्लस दिस इज विल गिव यू दिस. तो बेसिकली अगर ये वेक्टर क्या है, ये वन वेक्टर है ना, इसको मैं ए वेक्टर बोल देता हूँ, इस पूरे वेक्टर को मैं ए वेक्टर बोल देता हूँ और इसको मैं बी वेक्टर बोल देता हूँ. तो मैं लिखूंगा ए वेक्टर प्लस वी वेक्टर इज इक्वल्स टू बी वेक्टर, ठीक है, वो वैसे आ जाता है. अगेन वो ट्रिक आपको पता है तो ये उतनी बड़ी बात नहीं है, बस इतना याद रखो कि फाइनल माइनस इनिशियल से आ जाएगा बहुत इजीली तरीके से, ठीक है. चलो लेट्स गेट बैक टू लाइट, नाउ लेट्स मूव ऑन. एवरीबडी प्लीज प्लीज मेक अ नोट, अब बहुत इंपॉर्टेंट है, अब हम एक बहुत इंपॉर्टेंट सी चीज करने वाले हैं. हम वेक्टर एडिशन कर सकते हैं, वेक्टर सब्ट्रैक्शन में क्या क्या था, ए प्लस बी वेक्टर, वेक्टर एडिशन है ना. ऐसे दो वेक्टर्स हैं तो पैरेललोग्राम बनेगा, अगर ऐसे दो वेक्टर्स हैं तो रेक्टेंगल बनेगा, ठीक है. तो ये सब पता है, डायगोनल इज द की. अगर तीन वेक्टर है 3D में तो आपका एक क्यूबॉइड बन जाएगा, ठीक है, और अगर तीन वेक्टर ऐसे रैंडम है तो पैरेललोपिपेड बनेगा, एक 3D पैरेललोग्राम बनेगा, जिसको हम लास्ट क्लास में देखेंगे. ओके, नाउ वी विल अंडरस्टैंड हाउ टू मल्टीप्लाई वेक्टर्स. ओके, तो दो टाइप के मल्टीप्लीकेशन होते हैं, एक होता है स्केलर मल्टीप्लीकेशन और एक होता है वेक्टर मल्टीप्लीकेशन, ठीक है, ध्यान से सुनना. एक होता है स्केलर प्रोडक्ट और एक होता है वेक्टर प्रोडक्ट. स्केलर प्रोडक्ट को डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं और वेक्टर प्रोडक्ट को क्रॉस प्रोडक्ट भी कहते हैं. मतलब अगर मैं ये डॉट लगा देता हूं, है ना, ध्यान से देखना, अगर मैं ये डॉट लगा देता हूं दो वेक्टर के बीच में, दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करना है ना, तो मैं ये अगर डॉट लगा रहा हूं तो दिस इज अ डॉट प्रोडक्ट, है ना, इससे मुझे एक नंबर मिलेगा, इससे मुझे एक स्केलर मिलेगा. जैसे फोर्स एक वेक्टर है, डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर है, फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट इज वर्क, अरे यार वर्क तो स्केलर है. तो बेसिकली अगर मैं डॉट प्रोडक्ट करूंगा दो वेक्टर्स का तो मुझे स्केलर मिलेगा, अभी इतना समझ लो. और क्रॉस, ये क्रॉस इसलिए होता है, नाम बहुत ही सिंपल है, यहाँ पे डॉट होता है, यहाँ पे क्रॉस होता है, ये दोनों डिफरेंट टाइप ऑफ मल्टीप्लीकेशन होते हैं, इससे दोनों की सिग्निफिकेंस अलग अलग है. आज मेजरली हम डॉट प्रोडक्ट की बात करेंगे और अगर टाइम मिला तो हम वेक्टर प्रोडक्ट
पे भी आ जाएंगे. ओके, नाउ लेट्स अंडरस्टैंड डॉट प्रोडक्ट क्यों यूज किया जाता है. और सबसे सिंपल चीज है, दिस इज द सिंपलेस्ट पार्ट ऑफ वेक्टर्स. ये सबसे सिंपल पार्ट है वेक्टर्स का. और अब हम देखेंगे कि पहले डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, दो वेक्टर से एक स्केलर क्यों मिलता है और कैसे मिलता है. पहले आप समझो कि डॉट प्रोडक्ट का फॉर्मूला क्या होता है. तो डॉट प्रोडक्ट का एक सिंपल फॉर्मूला होता है कि अब ध्यान से देखना, एक वेक्टर है पी, एक वेक्टर है क्यू, दोनों को मल्टीप्लाई करने का है, दोनों को मल्टीप्लाई करने का है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना, स्केलर एक नंबर ही तो मिलना है. तो इसकी लेंथ पी इंटू क्यू इंटू कॉस थीटा, सिंपल है ना. और क्रॉस प्रोडक्ट, क्रॉस प्रोडक्ट होता है पी, ये ए बी कॉस थीटा होता है, ये भी साइन थीटा होता है, मतलब खाली मैग्नीट्यूड में, खाली मैग्नीट्यूड में समझो, इसमें तो खाली मैग्नीट्यूड मिलता है. तो डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, पी क्यू इंटू कॉस थीटा, इनके बीच में जो छोटा वाला एंगल है, इनके बीच में जो एंगल है, इनकी टेल में जो एंगल बन रहा है, ये वाला एंगल पी क्यू कॉस थीटा, पी डॉट क्यू इज इक्वल टू पी पी क्यू कॉस थीटा. ये एक तरीका है इसको समझने का, ये एक तरीका है इसको समझने का. एक और तरीका है इसको समझने का बच्चों, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, आई होप यू अंडरस्टूड दिस. वी हैव 121 लाइक्स, वी आर एमिंग फॉर 400 लाइक्स बिफोर दिस क्लास एंड्स. लेट्स सी इफ यू कैन डू दिस. पी एंड क्यू, अब ये थीटा है तो क्या होगा, P की लेंथ इंटू क्यू की लेंथ इंटू कॉस थीटा इज द डॉट प्रोडक्ट. नाउ अब एवरी वन, फिजिकल सिग्निफिकेंस. ओके, अब यार ये समझ में आ गया मुझे, P डॉट क्यू इज इक्वल टू पी क्यू कॉस थीटा. तो मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूं, P कॉस थीटा इंटू क्यू, मल्टीप्लीकेशन ही है, नंबर है खाली, ये तो खाली एक नंबर है, ये तो खाली एक स्केलर है, ये मैग्नीट्यूड है, ये कोई नंबर आएगा. P अगर 10 का है, Q अगर 12 का है, cos थीटा हाफ है, तो 10 इंटू 12 इंटू हाफ 60 हो जाएगा, बेसिकली वही है, इट्स अ स्केलर, इट्स अ नंबर. अब ये समझ में आ गया. तो P डॉट Q की सिग्निफिकेंस समझो, P cos थीटा क्या होता है, अब यहां पे देखो P cos थीटा, ये चीज इसका, अगर मैंने P को तोड़ा, अगर मैंने P को तोड़ा तो मैं कैसे तोड़ूंगा, एवरीवन प्लीज ट्राई टू विजुलाइज, ये तो Q वेक्टर है. अब मैं P को तोड़ रहा हूं, बच्चों ध्यान से देखना, ये जब मैं तोड़ता हूं तो एक वेक्टर ये आ गया P cos थीटा, ये इसका प्रोजेक्शन है, P ऐसे था, टक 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 टक, ये P था, P को मैंने तोड़ दिया, P cos थीटा और P sin थीटा दोनों में तोड़ा है ना. तो बेसिकली ये वाला मल्टीप्लाई सेम डायरेक्शन में मल्टीप्लाई हो जाते हैं, P cos थीटा इंटू क्यू है ना. और ये परपेंडिकुलर है तो ये कंट्रीब्यूट नहीं करता, ये परपेंडिकुलर है तो ये कंट्रीब्यूट नहीं करता. तो बेसिकली व्हेन यू मल्टीप्लाई टू वेक्टर्स, अगर सेम डायरेक्शन में तो मल्टीप्लाई कर दो, समझ में आया. इसकी शैडो ले लो, P cos थीटा इंटू क्यू, ऐसे भी समझ लो इसको. और इसका कॉन्ट्रीब्यूशन जीरो होगा, इसका कॉन्ट्रीब्यूशन जीरो होगा. अब आपको इसको समझाता हूँ, ब्लैक पे जाते हैं. ओके, लेट्स गो टू द ब्लैक स्क्रीन. ठीक है, ब्लैक स्क्रीन पे जाते हैं और अब यहाँ पे समझते हैं बच्चों. ये देखो, ये क्या है, ये तो आपका क्यू था है ना, और अब P को लाते हैं. अरे यार रुको एवरीवन, तो ये रहा आपका Q, ठीक है, ये रहा आपका Q, और P के जो दो कंपोनेंट्स हैं वो भी बनाते हैं. तो ये था P cos थीटा, ठीक है, और ये था 90 डिग्रीज पे P sin थीटा, ठीक है, ये कंपोनेंट है, ये कंपोनेंट है. चलो डॉट प्रोडक्ट दोनों का निकालते हैं, डॉट प्रोडक्ट है ना, डॉट प्रोडक्ट दोनों का निकालते हैं. तो यार इन दोनों का तो मल्टीप्लाई हो गया, ये एक वेक्टर और ये एक वेक्टर है ना, दोनों का निकालते हैं. तो दिस सिचुएशन इज इक्विवेलेंट टू पी कॉस थीटा और क्यू है ना. पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे प्लस फिर इन दोनों को भी मल्टीप्लाई करेंगे है ना, क्यू को फिर इससे भी मल्टीप्लाई करेंगे है ना. ये चीजें देखो बुक में होती नहीं है, समझाने के लिए बता रहा हूं. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो इनके बीच में एंगल कितना है, इन दोनों के बीच में एंगल है अल्फा इज इक्वल्स टू जीरो डिग्रीज, और इनके बीच में अल्फा इज इक्वल टू 90 डिग्रीज है ना. इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, दिस इंटू कॉस जीरो विच इज वन. तो इनका डॉट प्रोडक्ट होगा पी कॉस थीटा इंटू क्यू इंटू कॉस जीरो डिग्रीज है ना. तो ये तो वन हो गया, तो ये तो मल्टीप्लाई हो गया, और कॉस 90 जीरो हो जाता है. इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा बिकॉज दैट विल बी पी साइन थीटा इंटू क्यू इंटू कॉस 90 डिग्रीज, समझ में आ गया. तो बेसिकली डॉट प्रोडक्ट मैंने क्या बताया था, क्या होता है, दो एक वेक्टर की लेंथ इंटू दूसरे वेक्टर की लेंथ इंटू कॉस ऑफ वट एवर इज द एंगल बिटवीन देम है ना. यहाँ पे अल्फा और थीटा से कंफ्यूज मत होना. चलो आगे बढ़ते हैं. तो ये एक तरीका है समझने का, एक और तरीका है इसको समझने का. ऐसे तो समझ लिया, बट ऐसे भी समझ सकते हो कि यार ये तो पी है, ये क्यू है. अब आप क्यू का रिफ्लेक्शन भी पी पे ले सकते हो. ये पी एक स्क्रीन है, पहले हमने क्या लिया था, क्यू पे प्रोजेक्शन ले लिया था इसका है ना, लाइट फेंकी थी. बट अब हम क्या कर रहे हैं, अब हमने Q का कंपोनेंट पी पे ले लिया. वैसे भी कर सकते हो यार, कोई बड़ी बात नहीं है. अब Q को ऐसे तोड़ लिया तुमने है ना, तो तुमने क्या बोला फाइनली तुमने बोल दिया कि यार मैं तो P और Q cos थीटा को मल्टीप्लाई कर दूंगा है ना.
ये वाला तो वैसे भी कंट्रीब्यूट नहीं करेगा मल्टीप्लिकेशन में, है ना, ये वाला तो इसका तो कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा, ये 90 डिग्रीज पे, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। तो बेसिकली ये दोनों सेम है, ये क्या होता है, ये हो जाएगा क्यू, रुको एक मिनट, हाँ, तो बेसिकली पी डॉट क्यू विल ऑलवेज बी इक्वल टू पी डॉट, पी डॉट क्यू विल ऑलवेज बी इक्वल टू क्यू डॉट पी, क्योंकि ये क्या होगा, ये होगा क्यू साइन थीटा, क्यू साइन थीटा इंटू पी, ठीक है। तो ये समझो, डॉट प्रोडक्ट पी डॉट क्यू करो या पी क्यू डॉट पी करो, दोनों सेम होते हैं, बोथ आर सेम। बट आपको ये चीज समझ में आ रही है कि हमने क्या किया, इस वेक्टर को तोड़ा, यहां और यहां, ये वाला कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है, वो वाला नहीं कर रहा है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस, जैसे हमने इसको हमेशा समझाया। हमने कैसे समझाया, फोर्स ऐसे लगा रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट ऐसे हो रहा है, वर्क क्या है ये हमने पढ़ रखा है पहले, है ना, आईसीएसई में तो बच्चे बहुत माहिर होंगे इसमें। तो ये फोर्स वेक्टर है, ये डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, तो वर्क क्या है, एक तरीका तो ये हो गया, फोर्स ओके इंटू डिस्प्लेसमेंट इंटू कॉस थीटा, ऐसे लिख दोगे इंटू कॉस थीटा, ये एक तरीका है समझने का, है ना, ये तो बिल्कुल फालतू तरीका है समझने का। एफ F वेक्टर इंटू S वेक्टर, ये S वेक्टर है इंटू cos थीटा, वट इज द एंगल बिटवीन देम, वट इज द बेस्ट वे ऑफ अंडरस्टैंडिंग दिस, इस पे आओ। चलो इस पे आ गए, अब तुमने बोला कि भाई ये रहा वो ब्लॉक, है ना, इस पे अब फोर्स को तोड़ दो, फोर्स को तोड़ दो, F cos थीटा, F sin थीटा, तो फोर्स ऐसे लग रहा था ना, फोर्स ऐसे लग रहा था, तो मैं फोर्स को तोड़ देता हूँ। फोर्स को किस किस चीजों में तोड़ूंगा, आई विल ब्रेक द फोर्स इंटू F cos थीटा एंड F sin थीटा, F sin थीटा। अब मैं बोलूंगा व्हाट इज द वर्क डन बाय बोथ द फोर्सेस, ठीक है। अब ये देखो, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर ये है, ये रहा वो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, ये रहा फोर्स के दो फोर्सेस हैं, तो ये कंट्रीब्यूट कर रहा है वर्क में, इसकी वजह से ये डिस्प्लेसमेंट, इस फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, ये कोई कंट्रीब्यूशन नहीं कर रहा वर्क में, क्योंकि अब क्या होगा, वर्क विल बी एफ कॉस थीटा इंटू एस, इसकी वजह से क्या होगा, एफ साइन थीटा इंटू एस इंटू कॉस 90, कॉस 90 जीरो, तो ये कंट्रीब्यूट नहीं करता, समझ में आ गया, ऐसे समझ लो। चलो 100 बात की एक बात हो गई यहां पे, कि हमने इसका एप्लीकेशन भी देख लिया कि दो वेक्टर से हमें एक स्केलर मिल रहा है। ओके सो गाइस 165 लाइक्स ऑलरेडी एंड 215 वाचिंग, लेट्स एम फॉर 400 लाइक्स बिफोर दिस क्लास एंड्स, देखते हैं हम अचीव कर पाते हैं या नहीं, सो लेट्स ट्राई। चलो आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ डॉट प्रोडक्ट, प्रॉपर्टीज ऑफ डॉट प्रोडक्ट, व्हाट आर द प्रॉपर्टीज, ये जो डॉट प्रोडक्ट है इसकी प्रॉपर्टीज क्या क्या होती है। ओके एक सिंपल प्रॉपर्टी, ए डॉट ए इज ए स्क्वायर, अरे यार कोई बड़ी बात नहीं है, चलो ए वेक्टर ये रहा, वो येलो दिखता नहीं है, कोई टेंशन की बात नहीं है, तो ये ए वेक्टर है, है ना, एक और ए वेक्टर को ए वेक्टर के साथ ही करना है, दोनों सेम वेक्टर हैं, व्हाट इज द एंगल बिटवीन देम, थीटा इज इक्वल टू जीरो डिग्रीज, सो व्हाट इज ए डॉट ए, ए डॉट ए विल बी ए इंटू ए, सॉरी इंटू तो क्रॉस हो जाएगा इसमें, चलो इसको ऐसे नहीं लिखेंगे, ए ब्रैकेट यूज करेंगे थोड़ा सा, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट वेक्टर में कुछ और ही होता है, a इंटू कॉस जीरो डिग्रीज क्या होगा, ए स्क्वायर के बराबर होगा, ये नंबर ए स्क्वायर के बराबर, कोई बड़ी बात नहीं है। नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मैथ्स में बहुत यूज होता है, आप ट्वेल्थ में देखोगे कि अगर दो वेक्टर्स परपेंडिकुलर होते हैं, व्हाट इज द कंडीशन ऑफ परपेंडिकुलर, कि a डॉट b, यहां पे देखो a डॉट b क्या होगा, जीरो होता है, बिकॉज कॉस 90 जीरो होता है, ए इंटू बी इंटू कॉस 90, तो ये जीरो आएगा। अब देखो कॉस, एवरी वन अंडरस्टैंड दिस, कॉस कॉस हमेशा पॉजिटिव होता है व्हेन इट इज अक्यूट, है ना, जीरो से 90 तक पॉजिटिव होता है कॉस, उसके बाद कॉस नेगेटिव हो जाता है, मतलब कॉस, अब ध्यान से देखो, कोसाइन का जो ग्राफ होता है ना, वाई एंड ये एक्स है, वाई इज इक्वल्स टू कॉस एक्स करते हैं, तो ये ऐसे होता है, राइट, तो बेसिकली जीरो से पाई तक तो ये, सॉरी पाई बाय टू, जीरो से पाई बाय टू तक तो ये पॉजिटिव होता है, उसके बाद ये नेगेटिव हो जाता है, तो यहां तक अक्यूट था, अक्यूट में पॉजिटिव है, फिर 90 के बाद नेगेटिव हो जाता है ना, मतलब ऑब्वियसली टिल सम वैल्यू, टिल सम वैल्यू, टिल पाई प्लस पाई बाय टू, है ना, सॉरी पाई बाय टू प्लस पाई, है ना, तो वहां तक ये नेगेटिव रहता है, तो बेसिकली ऑप्टूज इज नेगेटिव, अक्यूट इज पॉजिटिव, तो यार ये इनका डॉट प्रोडक्ट विल बी पॉजिटिव। अगेन अगर ये है तो ये कुछ ऐसा होगा, a इंटू बी इंटू कॉस थीटा, वेयर थीटा इज अक्यूट, ठीक है, तो ये पॉजिटिव होगा, ये ग्रेटर देन जीरो होगा क्योंकि ये पॉजिटिव है, ठीक है, और अगर ये ऑप्टूज है ना, लाइक कॉस 120 डिग्रीज इज माइनस हाफ, वैसे ही, तो ये देखो a इंटू बी इंटू कॉस थीटा, यहाँ पे क्योंकि थीटा नेगेटिव होगा, क्योंकि ये ऑप्टूज है तो ये नेगेटिव होगा, तो एक तरीका होता है निकालने का कि डॉट प्रोडक्ट पॉजिटिव होगा या नेगेटिव, ठीक है, ये इस तरीके से आप निकाल सकते हो।
कि डॉट प्रोडक्ट निकाल लो किसी वेक्टर्स का, किसी दो वेक्टर्स का, और आप पता कर लो. अब डॉट प्रोडक्ट 3D वेक्टर्स का कैसे निकालते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है. अगर मुझे वेक्टर 3D में दे रखा है, 1i कैप प्लस 1j कैप प्लस 1k कैप, है ना, 0, 0, 0, 0 से 1, 1, 1 एक वेक्टर होता है, 1i कैप प्लस 1j कैप प्लस 1k कैप, है ना, एक वेक्टर होता है 3D में. उस वेक्टर को, है ना, अब फॉर एग्जांपल उस वेक्टर को एक और दूसरे वेक्टर के साथ मुझे मल्टीप्लाई करना है डॉट प्रोडक्ट से, है ना, कि दो वेक्टर है मेरे पास, ये दो वेक्टर्स हैं, अब मुझे उनका डॉट प्रोडक्ट निकालना है. तो क्या होता है, सिंपल बताता हूँ. एक सिंपल टेक्निक है कि अगर ये है तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, ए एक्स इंटू बी एक्स प्लस ए एक्स इंटू बी एक्स प्लस ए वाई इंटू बी वाई प्लस ए जेड इंटू बी जेड. अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ और इसका प्रूफ भी बताऊंगा अभी, आई एम गोइंग टू टेल यू द प्रूफ ऑल्सो, तो वेट. पहले मैं आपको तरीका बता देता हूँ कि कैसे करना होता है, और आपको पता होना चाहिए, दिस शुड बी ऑन योर टिप्स. 2i कैप प्लस 3j कैप प्लस k कैप, ठीक है, b वेक्टर इज इक्वल्स टू, है ना, अब यहाँ पे देखो थोड़े डिफरेंट नंबर्स लिखते हैं, 1i कैप प्लस 4j कैप, ओके, प्लस ले लो 1k कैप, ठीक है, 1k कैप, यहाँ पे भी 1 है. अब मल्टीप्लाई करना है इनको, डॉट प्रोडक्ट निकालना है इनका, तो मैं a डॉट b कैसे करूँगा, डायरेक्टली डॉट प्रोडक्ट करना है, तो मल्टीप्लाई दिस विद दिस, 2 + 1 2, सब पॉजिटिव है ना, 3 + 4 + 12, है ना, 1 × 1 + 1, ये इसका डॉट प्रोडक्ट होगा, ठीक है, दिस विल बी द डॉट प्रोडक्ट, 15 इसका डॉट प्रोडक्ट होगा, यही है यहाँ पे, ax into bx i cap, सॉरी एक गलती हो गई मुझसे, रुको यहाँ पे, तो एवरीवन प्लीज सी, एवरीवन देयर इज अ मिस्टेक हियर, देयर इज अ वेरी बिग मिस्टेक, कि ये सब नहीं होगा, ये एक स्केलर है, ये ijk नहीं होगा यहाँ पे, है ना, दिस इज जस्ट ax into bx plus ay into by plus az into bz, ये एक नंबर है, ठीक है, चलो ये करने से थोड़ा फायदा हो गया. अब ये क्यों होता है ये समझो, ये क्यों होता है ये समझना बहुत जरूरी है यार, क्योंकि अब ध्यान से सुनना, अगर मैं i cap और i cap का डॉट लू, इफ आई डू i cap into i cap dot i cap, i cap dot i cap क्या होता है, 1 होता है, क्योंकि 1 × 1 × cos 0, समझ गए, i cap into i cap, let's go to the black screen, everyone please see this, very important, ये 1 unit का है, ये भी 1 unit का है, ठीक है, और ये i cap है, ये भी i cap है, ये भी i cap है, इन दोनों का dot निकालो, i cap dot i cap is equals to 1 × 1 × cos 0 which is 1, ठीक है, अब करो i cap into j cap, ठीक है, i dot j, ठीक है, यहाँ पे 1 वेक्टर है, ये भी 1 है, 90 डिग्रीज पे है दोनों, i और j, म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शंस, i डॉट j क्या होगा, 1 × 1 × cos 90 degrees, ये क्या हो गया, 0, तो अब अगेन डॉट प्रोडक्ट अगर सेम में हो तो 1 हो जाता है, सेम यूनिट वेक्टर्स में हो तो 1 हो जाएगा, म्यूचुअली परपेंडिकुलर में होगा तो वो 0 हो जाएगा, मतलब अगर कोई मुझसे बोले कि भाई j into j करो, if someone says कि भाई j into j करो, 1 × 1 × cos 0, है ना, तो ये क्या होगा, 1 × 1 × cos 0, तो एक चीज समझ में आ गई मुझे यहां से, एक चीज समझ में आ गई कि भाई जब मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा, ध्यान से देखना ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, अगर मैं इस मसाले को इस मसाले से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास 9 टर्म्स आ जाएंगे, 3 टर्म × 3 टर्म करके देखना, फर्स्ट मल्टीप्लाई दिस विद ऑल 3, देन मल्टीप्लाई दिस विद ऑल 3, देन मल्टीप्लाई दिस विद ऑल 3, 9 टर्म्स आ गए, ऐसे दिखेंगे वो 9 टर्म्स. अब यार इतने सारे टर्म्स है, बट जब मैं इसको करता हूँ जैसे ए एक्स आई कैप डॉट बी एक्स आई कैप, तो वो होगा ए एक्स इंटू बी एक्स आई डॉट आई, है ना, आई डॉट आई, तो वो 1 हो जाएगा. तो अगर आपके पास इतने सारे टर्म्स आ गए, अब जब इतने सारे टर्म्स आ गए तो एक्चुअली उन टर्म्स को देखो, एवरी वन ये अरिथमेटिक है, इसको देख के डरो मत. तो बेसिकली जब आप देखोगे तो ये वाला टर्म 0 नहीं होगा, है ना, ये वाला टर्म जे और जे वाला 0 नहीं होगा, ये और ये भी 0 नहीं होगा, बाकी सारे 0 हो जाएंगे, क्योंकि आई इज परपेंडिकुलर टू जे, जे इज परपेंडिकुलर टू के, आई इज ऑल्सो परपेंडिकुलर टू के, दे आर ऑल म्यूचुअली परपेंडिकुलर, ठीक है. तो आपको ये ऑलरेडी पता है कि भाई आई डॉट आई इज इक्वल टू 1, जे डॉट जे इज ऑल्सो इक्वल टू 1, के डॉट के इज ऑल्सो इक्वल टू 1, अगर मिक्स करोगे, अगेन सॉरी k डॉट k इज 1, बट अगर मिक्स करोगे तो ये तो सिंपल है, बाकी सब कुछ 0 होगा, है ना, क्योंकि परपेंडिकुलर है. i डॉट j इज इक्वल्स टू j डॉट k इज इक्वल्स टू k डॉट i,
है ना, इज इक्वल्स टू जीरो, ये सारे है ना, बाकी सारे टर्म जीरो हो जाएंगे, जीरो जीरो जीरो, तीन ही टर्म बचेंगे और वो तीन टर्म होंगे ये, वो तीन टर्म होंगे ये, दिस प्लस दिस प्लस दिस, है ना, और एक नंबर आएगा, डॉट प्रोडक्ट से हमेशा स्केलर आता है विच इज अ नंबर. ओके, वी आर 224 लाइक्स ऑलरेडी हो गए, वी आर आई थिंक 180 लाइक्स अवे फ्रॉम द टारगेट. लेट्स सी इफ वी कैन हैव 400 लाइक्स बिफोर दिस क्लास एंड्स. सो डू शेयर दिस एवरीवन, दिस इज व्हाट आई टॉट यू, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. डॉट प्रोडक्ट ऐसे किया जाता है, ठीक है. What are the applications of dot product? Application, सबसे बड़ी application है, अगर आपके पास दो vector दिए हुए हैं तो आप उनका angle निकाल सकते हो. जैसे कि अगर मैंने आपको एक vector दे दिया i cap plus 2j cap, ठीक है, ये vector 1 दे दिया, ओके, और vector 2 भी दे दिया, ओके, vector 2 is 3i cap plus 4j cap. क्या मुझे angle निकाल सकते हो इसका? Dot product से निकाल सकते हो. You can actually find what is the angle between these two vectors using dot product. आप आराम से निकाल सकते हो what is the angle between these two. Okay, निकालना चाहते हो? Actually देखते हैं कैसे निकालेंगे. Okay, everyone please see. पहली चीज, कुछ कुछ basic applications देखते हैं कि if a dot b is zero, then they are perpendicular. Obviously, because it will be a b into cos 90 degrees, है ना? A b into cos 90 degrees जो finally zero हो जाएगा, because cos 90 zero. Okay, it helps you find the angle. Because of the formula, it helps you find the angle because of the formula. Because formula क्या होता है? Formula होता है कि A dot B is equals to AB cos theta. AB cos theta. अब यार इसमें मैं dot product निकाल सकता हूँ? बिल्कुल निकाल सकता हूँ. 1 into 3 plus 2 into 4, है ना? तो मैंने ये वाला part निकाल लिया, dot product. AB क्या होगा? अब इसका magnitude निकाल सकता हूँ ना मैं, V1 का. Under root of 1 square plus 2 square, है ना? तो A आ गया. B भी निकाल सकता हूँ, अंडर रूट ऑफ 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर, तो वो भी आ गया. तो बेसिकली ये नंबर आ गया, ये नंबर आ गया, ये नंबर आ गया, कॉस थीटा आ गया. समझ में आया एवरीवन? डिड यू अंडरस्टैंड व्हाट आई डिड यहाँ पे? चलो कि यहाँ पे एंगल निकालने की कोशिश करें. एक्चुअली एक प्रॉब्लम में करते हैं, चलो इसी में कर लेते हैं. एवरीवन लेट्स डू दिस, है ना, इसमें करते हैं. सो लेट्स एक्चुअली ट्राई दिस आउट. तो यहाँ पे आई एम गोइंग टू राइट V1 मॉड इज इक्वल्स टू अंडर रूट ऑफ 1 प्लस 1 स्क्वायर प्लस 2 स्क्वायर, V2 मॉड इज इक्वल्स टू अंडर रूट ऑफ 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर. दिस इज ऑल्सो खाली V1, खाली V2, ठीक है, विदाउट एरो ये लिख दिया मैंने. तो ये क्या आ गया? अंडर रूट 5, और ये क्या आ गया? 5. ये आ गया अंडर रूट 5, ये आ गया 5, ठीक है. अब इनका डॉट प्रोडक्ट भी निकाल लो. V1 डॉट V2, ठीक है, इज इक्वल्स टू V1 V2 कॉस थीटा. कॉस थीटा आ गया तो थीटा आ गया, कॉस थीटा आ गया तो कैलकुलेटर से निकाल सकते. बेसिकली कॉस थीटा, टैन थीटा, साइन थीटा, कुछ भी आ गया तो मतलब आपको एंगल पता है ना, साइन इनवर्स करके लिख सकते हो. तो अब यार ये कैसे निकालेंगे? ये मैंने आपको टेक्निक बताई थी, 1 into 3 प्लस 2 into 4, है ना. तो ये आ गया. अब आप यहाँ पे देखो, ध्यान से देखो. सो बेसिकली व्हाट इज द डॉट प्रोडक्ट? डॉट प्रोडक्ट अब अगर यहाँ पे देखोगे तो डॉट प्रोडक्ट विल बी 1 into 3 प्लस 2 into 4. आई वाले कोएफिशिएंट्स मल्टीप्लाई कर दो, ई वाले कर दो. अगर वैसे भी करना चाहते हो डॉट प्रोडक्ट तो 8 टर्म्स आ जाएंगे, 4 टर्म्स आ जाएंगे, जिसमें से 2 जीरो हो जाएंगे और 2 आई डॉट आई वाले 1 हो जाएंगे, है ना, जे डॉट जे वाले 1 हो जाएंगे. तो 1 into 3 प्लस 1 into 3 प्लस 2 into 4, है ना, दिस इज द डॉट प्रोडक्ट, दिस इज द डॉट प्रोडक्ट. व्हाट इज V1? V1 इज रूट 5. What is the other one? 5 into cos theta. Cos theta निकाल सकते हो, obviously निकाल सकते हो. देखो cos theta आ गया, angle आ गया. अब ये क्या है? 3 plus 8 क्या होगा? 11 upon 5 root 5 is equals to cos theta. So theta is cos inverse of ये number. ठीक है, angle आ गया, मतलब समझ गए. चलो तो basically देखो यहाँ पे यही चीज लिखी है, cos theta is nothing but this a dot b upon a b. क्योंकि a डॉट b इज ए बी कॉस थीटा, a डॉट b इज ए बी कॉस थीटा, तो ये वही चीज लिखी हुई है. ओके, दूसरी चीज, डायरेक्शन कोसाइंस जो हमने पहले भी किए थे. अगर एक वेक्टर है विच इज मेकिंग एन एंगल ऑफ अल्फा बीटा गामा, अल्फा बीटा गामा विद द एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस एंड द जेड एक्सिस, तो आप सिंपल लिख सकते हो अगेन जैसे कोसाइन स्टिक्स करते हैं. तो मैं लिखता हूँ a cos अल्फा z पे, ए एक्स इज इक्वल्स टू a cos अल्फा, AY is equals to A cos beta, AZ is equals to A cos gamma. सबका projection ले लिया, A cos, मतलब आपको पता है projection कैसे लेते हैं. अगर angle दे रखा है तो मुझे पता है यार, मुझे पता है कि A cos gamma होगा. जैसे for example Z का example ले लेते हैं. Z है, ये Z axis है और ये मेरा A vector है.
ओके एंड इट्स मेकिंग एन एंगल ऑफ गामा. तो बेसिकली जेड पे प्रोजेक्शन क्या होगा, टक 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 कोसाइन स्टिक्स ए कॉस गामा, वैसे ही सब पे ए कॉस बीटा. तो आपने ये सारे लिख दिए. अब आपने क्योंकि ये सारे लिख दिए तो हमने ये क्या ये कर रखा था ना पहले कि जो कोसाइंस का स्क्वायर का एडिशन होता है वो वन के बराबर आता है, क्योंकि आपने वहां से क्योंकि ए एक्स इज इक्वल टू ए कॉस आया था तो आपने ये वाला कोसाइन लिख दिया, ये वाला कोसाइन लिख दिया, ये वाला कोसाइन लिख दिया. कॉस अल्फा बीटा गामा, कॉस अल्फा बीटा गामा आपके ये आ गए, इन फॉर्मूले से आपके ये आ गए. अब इनको स्क्वायर करके ऐड किया. तो व्हेन यू डू स्क्वायर एंड एडिंग तो यहाँ पे आपका आता है ए एक्स स्क्वायर प्लस ए वाई स्क्वायर प्लस ए जेड स्क्वायर, विच इज बिकॉज आपको पता था कि ए इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ ए एक्स स्क्वायर प्लस ए वाई स्क्वायर प्लस ए जेड स्क्वायर. तो ये बेसिकली ए के बराबर ही आ जाएगा और ये बना जाता है. ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इसको हम वैसे अप्लाई करते ही नहीं है, है ना. हम बहुत सारे प्रॉब्लम्स को बेसिक से ही सॉल्व कर देते हैं. जैसे एक प्रॉब्लम देखते हैं, ए डॉट बी इज इक्वल टू ए बी, फाइंड द एंगल बिटवीन ए बी, है ना, ए एंड बी, फाइंड द एंगल बिटवीन ए एंड बी. कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है. तो पहले देखो, ए डॉट बी इज गिवन एज ए बी, सो दिस इज गिवन, ठीक है, दिस इज गिवन. नाउ व्हाट इज ए डॉट बी, इट इज ए बी कॉस थीटा. लिखो इसको, ए बी कॉस थीटा इज इक्वल्स टू ए बी, खत्म खत्म. कॉस थीटा इज इक्वल्स टू वन, थीटा इज इक्वल्स टू जीरो डिग्रीज, मतलब दोनों वेक्टर्स ऐसे हैं, तभी डॉट प्रोडक्ट ए बी के बराबर आ गया, ठीक है, जीरो डिग्रीज. लेट्स मूव ऑन. ओके, ए इज टू बी इज थ्री एंड द एंगल बिटवीन देम इज 60 degrees. इससे बकवास सवाल क्या हो सकता है, ये टू दे रखा है आपको, ये थ्री दे रखा है आपको और ये एंगल दे रखा है 60 degrees. तो आप क्या करोगे, टू इंटू थ्री इंटू कॉस 60 degrees. कॉस 60 कितना होता है, हाफ, तो ये कितना आ गया, थ्री. ये डॉट प्रोडक्ट हो गया ना, ए बी कॉस थीटा, सो द करेक्ट आंसर इज थ्री. बट ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो, टू को ब्रेक कर लो, टू कॉस 60 इंटू थ्री, इसका प्रोजेक्शन ऑन दिस इंटू दैट, इसका प्रोजेक्शन ऑन दिस इंटू दैट, दैट इज ऑल्सो डॉट प्रोडक्ट. ठीक है, समझ में आ गया. मतलब मैंने इसको इसको तोड़ भी सकता था मैं, इफ आई वॉन्टेड आई कुड हैव ब्रोकन दिस, है ना. सो टू टू वुड हैव ब्रोकन इंटू रूट थ्री एंड वन. तो इसका कॉन्ट्रीब्यूशन, इसका कॉन्ट्रीब्यूशन तो जीरो हो जाता, इसका कॉन्ट्रीब्यूशन हो जाता, ठीक है, वन इंटू थ्री. आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव ऑन, लेट्स हैव अ लुक. ओके, 260 लाइक्स, वी आर 140 लाइक्स अवे फ्रॉम द टारगेट गाइस, वी आर 140 लाइक्स अवे फ्रॉम द टारगेट. सो डू लाइक दिस वीडियो राइट नाउ एंड डू शेयर इट राइट नाउ ऑन योर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स विद द हैशटैग जे लाइव डेली. इफ आई फाइंड अ पब्लिक पोस्ट ऑन फेसबुक और इंस्टाग्राम, आई एम गोइंग टू डायरेक्ट मैसेज यू इन दिस नाइट. आई डू दिस ऑन अ डेली बेसिस बच्चों, बट एंश्योर दैट इट्स अ पब्लिक पोस्ट सो दैट आई एम एबल टू फाइंड इट विद द हैशटैग ऑफ जे लाइव डेली. ओके, शेयर दिस वीडियो राइट नाउ. ओके, ए, अब ये देखो, ये वैक्टर, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि दिस इज द वैक्टर गिवन. यहाँ पे ये नंबर गिवन नहीं है, ये कोई कॉन्स्टेंट है, मतलब b इज सम वेरिएबल, b इज सम वेरिएबल, 2i कैप प्लस bj कैप प्लस 3k कैप एंड ये वेक्टर है. फाइंड a डॉट b इफ b इज 2, मतलब बेसिकली एक तरीके से ये दे दिया है, बोल रहा है कि यार ये दो वेक्टर्स हैं, b को 2 ले लो, है ना, तो अब इनका डॉट प्रोडक्ट निकालना है. यार कुछ भी नहीं है इसमें, डॉट प्रोडक्ट निकालो. सो डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, 2 इंटू 4, है ना. डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, a डॉट b विल बी 2 इंटू 4 विच इज 8 एंड देन 2 इंटू 3 विच इज 6 और 3 इंटू 6 विच इज 18. क्या होगा 18, व्हाट इज द करेक्ट आंसर, तो ये हो जाएगा 14 प्लस 18 विल बी 32. क्लियर, इट विल बी 32, सिंपल. खाली आपको वो करना था. चलो ना, लेट्स हैव अ लुक एट अ बेटर प्रॉब्लम. अब इसी का दूसरा वाला, व्हाट शुड बी द वैल्यू. अब यहां पे ये एक्चुअल प्रॉब्लम है. अब बोल रहा है कि यार ये वेक्टर है, इसमें बी गिवन नहीं है, बी तुम अगर बी चेंज करोगे तो वेक्टर चेंज होगा. एक वेक्टर फिक्स्ड है, एक वेक्टर वेरी कर रहा है, बी की वैल्यू वेरी कर रही है, तो वो बी की वैल्यू क्या रखूं कि परपेंडिकुलर हो जाए. व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ बी कि ये परपेंडिकुलर हो जाए, ये दोनों परपेंडिकुलर हो जाए. सबसे इजी प्रॉब्लम है. तो एक से आप परपेंडिकुलर कर सकते हो. अब एक्चुअली आप देखोगे कि बी की वैल्यू आप निकाल सकते हो उससे. तो व्हाट इज द कंडीशन, एवरीबडी नोज कि ए डॉट बी इज इक्वल्स टू जीरो फॉर परपेंडिकुलर वाली कंडीशन. फॉर परपेंडिकुलर वाली कंडीशन मैं इनका डॉट प्रोडक्ट लेके जीरो कर सकता हूं, बिकॉज ए बी इंटू कॉस 90 इज जीरो, कॉस 90 डिग्रीज इज जीरो, तो डॉट प्रोडक्ट शुड बी जीरो फॉर परपेंडिकुलर. तो ए डॉट बी करो यहां से, है ना. सो 2 इंटू 4, है ना, तो क्या करोगे, 2 इंटू 4 इज 8 प्लस एवरी वन बी इंटू 3 प्लस 3b प्लस 3 इंटू 6 प्लस 18 इज इक्वल्स टू जीरो. तो ये क्या हुआ, 26. तो ये b आ गया आपका माइनस 26 बाई 3,
3b is minus 26, so minus 26 by 3b is the correct answer. Now let's move on. अब ये एक अच्छा खासा प्रॉब्लम है, बट यार मैं चाहता हूँ कि आप जल्दी से खुद ही कर लो इसको. इसमें क्या दे रखा है कि b is given as 1, तो obviously b is given as 1, तो आपको दो वेक्टर्स दे रखे हैं. ये हमने पहले भी किया था, बट ये 3D में दे रखे हैं. अब 3D में दे रखे हैं, दीज आर टू वेक्टर्स ए एंड बी, इनके बीच का एंगल निकालना है, मतलब कॉस थीटा निकालो. सारे ऑप्शन कॉस इनवर्स में ही है, कॉस थीटा निकालते हैं बच्चों. ओके, कॉस थीटा कैसे निकालते हैं, तो आपको बेसिक फॉर्मूला पता है, ए डॉट बी इज इक्वल्स टू ए बी कॉस थीटा, ए बी कॉस थीटा. तो बेसिकली हमारा गेम प्लान है, ए डॉट बी कर लेंगे, ये इससे मल्टीप्लाई करके, ये इससे और ये इससे, है ना, 2 into 4 प्लस 1 into 3 प्लस 3 into 6, है ना, वो डॉट प्रोडक्ट आ गया. उसके बाद इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे, है ना, अंडर रूट ऑफ 2 square प्लस 1 square प्लस 3 square. फिर इसका मैग्नीट्यूड निकालोगे बी, अंडर रूट ऑफ 4 square प्लस 3 square प्लस 6 square. और फिर आप कॉस थीटा निकालोगे, आपके पास सब कुछ आ जाएगा, ये आ जाएगा, ये आ गया, कॉस थीटा आ गया, कुछ करना ही नहीं है. चलो इसको करके देखते हैं क्या आंसर आ रहा है जल्दी से. लेट्स सी हाउ इफ यू कैन बी एक्सट्रीमली फास्ट इन दिस. तो पहले ए डॉट बी करते हैं, है ना, ए डॉट बी की वैल्यू क्या होगी, ए डॉट बी की वैल्यू है 2 into 4 प्लस 1 into 3 प्लस 6 into 3. तो ये क्या हो गया, ये 8 plus 3 11, 11 plus 18 29 आ गया. ए बी, ए डॉट बी आपका 29 आ गया. बट कॉस थीटा क्या होता है, यहां से आपको पता है ना, यहां से आपको ये पता चल गया कि कॉस थीटा इज इक्वल्स टू ए डॉट बी अपॉन ए बी. ठीक है, तो आपको ये पता चल गया कि ये तो 29 है. अब ए बी भी निकालना है, तो पहले ए निकाल लो. ए विल बी अंडर रूट ऑफ क्या होगा, 2 square प्लस 1 square प्लस 3 square. तो बेसिकली आपको दिख रहा है ये 14 आ रहा है, ये पहला ऑप्शन फिट हो रहा है, तो ये रूट 14 आ रहा है, तो ये आपका ए हो गया. सिमिलरली बी विल बी अंडर रूट ऑफ, ये देखो, 4 square प्लस 3 square प्लस 6 square. तो ये क्या आएगा, ये 61 के बराबर आ जाएगा, 61. ठीक है, तो अब आपके पास सब कुछ आ गया, कॉस थीटा निकाल लो. तो यहां से एवरीवन विल यूज अ डिफरेंट इंक. बहुत सिंपल प्रॉब्लम है, कॉस थीटा इज इक्वल्स टू क्या है ये, 29 अपॉन अंडर रूट ऑफ 14 इंटू अंडर रूट ऑफ, उसी फॉर्मेट में गिवेन है, तो बहुत अच्छा है, वी शुड एक्चुअली थैंक द एग्जामिनर. तो एक करेक्ट आंसर ए हो जाएगा. सिंपल प्रॉब्लम है यार, बेसिक है ये. ओके, आई होप सबको समझ में आ गया. ये मैं इसलिए इतना बेसिक करा रहा हूँ क्योंकि पहली बार कर रहे हैं डॉट प्रोडक्ट. क्या आप सबको ईजी लग रहा है, एवरी वन एबल टू अंडरस्टैंड दिस, प्लीज टाइप अ यो या कोई एक इमोजी डाल दो, थम्स अप इमोजी, सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड. दूर से इमोजी दिख जाता है. ठीक है, चलो एवरीवन, नाउ लेट्स मूव ऑन. ओके, वॉट इज द पोजिशन एंड द डिस्प्लेसमेंट वैक्टर, वॉट इज पोजिशन एंड डिस्प्लेसमेंट वैक्टर. अभी हमने जो किया था, मैं उसी का रिविजन कराने वाला हूं कि यार अगर ये एक कोऑर्डिनेट है x, y, z, तो उसका पोजिशन वेक्टर क्या होगा, एक्स आई कैप प्लस वाई जे कैप प्लस जेड के कैप, दैट्स इट. ये इसका पोजिशन वेक्टर होगा. ठीक है, ये पोजिशन वेक्टर, अगर ये इस वेक्टर को मैं आर बोलता हूं, और अगर ये कोऑर्डिनेट है 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, तो ये आर वेक्टर होगा एक्स आई कैप प्लस वाई जे कैप प्लस जेड के कैप. ठीक है, ये पोजिशन वेक्टर होता है ऑफ अ कोऑर्डिनेट विच इज एक्स कॉमा वाई कॉमा जेड. इसका पोजिशन वेक्टर होता है एक्स कॉमा वाई कॉमा जेड. ओके, इसको वैसे भी मैंने बताया था ना, अगर ये वेक्टर निकालना है, दो कोऑर्डिनेट पता है आपको, एक्स कॉमा वाई कॉमा जेड और 0, 0, 0, 0, फाइनल माइनस इनिशियल से एक्स माइनस जीरो आई कैप वाई माइनस जीरो जे कैप, तो आपको ये वेक्टर मिल गया. दो कोऑर्डिनेट पता है तो वेक्टर निकाल सकते हो फाइनल माइनस इनिशियल से. चलो, 305 लाइक्स ऑलरेडी गाइस, दैट इज ओवरवेलमिंग. वी आर जस्ट 95 लाइक्स अवे फ्रॉम द टारगेट. कैन वी हिट 95? ओके, इन द नेक्स्ट 12 मिनट्स. चलो इसको देखते हैं. दिस इज आर वन वैक्टर, दिस इज आर टू वैक्टर. क्या आप ये डिस्प्लेसमेंट वैक्टर निकाल सकते हो? बिल्कुल निकाल सकते हो. एक ट्रिक थी, ओके, ये कोऑर्डिनेट पता है, ये पता है, ये फाइनल है, ये इनिशियल है, इनिशियल से फाइनल वैक्टर ऐसे जा रहा है, सो दिस माइनस दिस से मुझे डी मिल जाएगा. ओके, पहले मैं लिख देता हूँ डी क्या होगा. लिखूंगा x2 माइनस x1 आई कैप प्लस y2 माइनस y1 जे कैप प्लस z2 माइनस z1 के कैप. लिख दिया, ट्रिक से मैंने लिख दिया. बट यार ये ऐसा हुआ क्यों? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि R1 वेक्टर आपको पता है,
आपको पता है कि डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, ओके, दिस इज द इनिशियल पोजीशन वेक्टर, दिस इज द फाइनल पोजीशन वेक्टर, इनिशियल एंड फाइनल, इट्स ऑलवेज फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक है. डिस्प्लेसमेंट वेक्टर इज ऑलवेज आर फाइनल माइनस आर इनिशियल. ओके, अगर ये समझ में नहीं आ रहा है कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है बच्चों, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है. अब ये देखो यार, ये वेक्टर प्लस ये वेक्टर इज इक्वल टू ये वेक्टर, दिख रहा है, ये वेक्टर ऐसे है, फिर ये वेक्टर ऐसे है. सो दिस प्लस दिस इज दिस, बताया था ना डिस्प्लेसमेंट, दिस डिस्प्लेसमेंट प्लस दिस डिस्प्लेसमेंट इज दिस. तो आपने ट्राइंगल लॉ ही लगा दिया यहाँ पे, आपने लिखा आर वन प्लस डी वेक्टर, आर वन वेक्टर प्लस डी वेक्टर इज आर टू वेक्टर. ये वही चीज तो लिखी है यहाँ पे, इस चीज को यहाँ पे ले लिया, खत्म हो गया. अब ये क्या था, ये क्या था, ये था x1. अभी हमने पोजीशन वेक्टर इसको क्या लिख सकते हैं, x1 i कैप प्लस y1 j कैप प्लस z1 k कैप. सिमिलरली इसको क्या लिख सकते हो, वैसे लिख सकते हो, राइट. तो आपने बेसिकली r1 लिखा, आपने r2 लिखा और r1 माइनस r2 कर दिया, ठीक है. r1 क्या था, r1 था x2, सॉरी r1 था x1 i कैप, सॉरी सॉरी रुको रुको रुको, एवरीवन दिस विल बी r2 माइनस r1, हाँ R2 टू माइनस आर वन, ठीक है, R2 टू माइनस आर वन, आर फाइनल माइनस आर इनिशियल, R2 टू माइनस आर वन होगा. R2 क्या है, X2 टू आई कैप प्लस वाई टू जे कैप प्लस जेड टू के कैप, ठीक है. आगे बढ़ते हैं, सो लेट्स एक्चुअली डू दिस प्रॉब्लम, ये करने में हमें काफी मजा आने वाला है. 323 लाइक्स, वी आर ओनली 77 लाइक्स अवे फ्रॉम द टारगेट. लेट्स सी इफ वी कैन डू दिस, आई एम वेरी श्योर वी कैन डू दिस बच्चों. चलो लेट्स डू दिस. अ पार्टिकल मूव्स फ्रॉम दिस पोजिशन वेक्टर टू दिस पोजिशन वेक्टर, ओके, फ्रॉम एंड अगेन ये फोर्स गिवन है. तो बेसिकली पोजिशन वेक्टर को मैं कोऑर्डिनेट लिख देता हूँ, थोड़ा ज्यादा सिंपल हो जाता है. तो पोजिशन वेक्टर को मैं कोऑर्डिनेट लिख देता हूँ, ठीक है, फ्रॉम 2, 3, -4 से पार्टिकल जाता है कहाँ पे, ये देखो ये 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 भी कोऑर्डिनेट लिख दो, 4, 2, 2, ठीक है, ओके. तो बेसिकली आपका डिस्प्लेसमेंट ये है ना, एस, और आपका फोर्स क्या गिवन है, फोर्स भी लिख दो, है ना. सो योर फोर्स इज 2i कैप + 3j कैप + 4k कैप, ये आपका फोर्स है, ठीक है, ये आपका फोर्स वेक्टर है. डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आ गया तो मुझे वर्क निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बिकॉज वर्क इज नथिंग बट इट्स अ स्केलर, तो स्केलर प्रोडक्ट एफ डॉट एस, इनका डॉट प्रोडक्ट इज दिस. तो एस वेक्टर निकाल लो इन दोनों से, फोर्स आपको पता है, जल्दी से निकाल लो, फाइनल माइनस इनिशियल से एस क्या होगा, 4 - 2 तो क्या होगा, 2i कैप, है ना, 2 - 3 तो -j कैप, ओके, 2 - ऑफ -4 तो +6k कैप, है ना, 2 - ऑफ -4 क्या हो जाएगा, तो बेसिकली आपका एस वेक्टर आ गया. इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट ही तो निकालना है, तो आपका आंसर क्या है, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट, डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, 4, है ना, -3, 3 - -1, ओके, 4, 6 = 24 +24, तो आपका आंसर क्या आ रहा है, 24 + 1 तो 25, बी इज द करेक्ट आंसर, B is the correct answer for this problem. Okay, guys, awesome. We are only 59 likes away from the target. 59, 341 likes in this class. 341 likes. That means a lot. Chalo, to ye clear hai. Ye cheez hum sabko samajh mein aa gayi. Bahut simple hai. Isme kuch nahi tha. Theek hai? एक और तरीका है इसको समझने का, एक और तरीका है जो आपको पता था, मैंने आपको बताया था, एक और तरीका है एस को निकालने का. एस वन, ये जो एस वेक्टर है, everyone please hold on. तो ये जो S वेक्टर है इसको निकालने का एक और तरीका था कि आप S वेक्टर को, या और लिख रहा हूं यहां पे, मेन चीज तो S वेक्टर निकालने की थी, इज इक्वल्स टू R2 वेक्टर माइनस R1 वेक्टर, ऐसे भी कर सकते थे, कोऑर्डिनेट से करो या ऐसे करो, है ना, दिस माइनस दिस कर दो, R2 माइनस R1 करके S निकाल सकते थे, ऐसे भी कर सकते थे, वही आता, देख सकते हो, यू कैन एक्चुअली सी दिस. चलो आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव ऑन. What is vector product? तो basically dot product पता चल गया. Next class में हम बहुत सारी चीजें करने वाले हैं इससे related, कि vector product क्या होता है, cross product क्या होता है ना. अब ये दो vectors को multiply करूंगा और vector ही मिलेगा, अब ये बात समझ लो अच्छी तरीके से, दो vectors को multiply करूंगा और vector ही मिलेगा, okay? अब vector मिलेगा तो मुझे पता होना चाहिए कि vector कितना लंबा है ना. अगर ये a vector है और ये b vector है, तो बेसिकली ये जो वेक्टर होता है ए वेक्टर क्रॉस बी वेक्टर, ये भी एक वेक्टर है जो बेसिकली परपेंडिकुलर टू बोथ है. मतलब अगर दो वेक्टर ऐसे हैं, ध्यान से देखो, अगर दो वेक्टर्स ऐसे हैं, है ना, ध्यान से देखो, अगर दो वेक्टर्स
ऐसे हैं तो ये वेक्टर ऐसे होगा परपेंडिकुलर टू दिस, है ना। अब इसका डायरेक्शन प्रॉपरली निकालेंगे, ओके, वी विल सी व्हाट दिस वेक्टर प्रोडक्ट इज। पहले मैं आपको इसकी थोड़ी सी फील दिला देता हूं कि ये होता क्या है, ओके, अंडरस्टैंड दिस, इसको समझेंगे होता क्या है। तो इसके लिए मैं आपको ले जाऊंगा ब्लैक स्क्रीन पे, ठीक है, ध्यान से सुनना, इसकी सिग्निफिकेंस समझ जाओगे तो कभी कंफ्यूज नहीं होगे। तो एक चीज है कि अगर मैंने, रुको एक मिनट, हाँ, अगर मैंने एक वेक्टर ऐसे बनाया, ठीक है, ये बना दिया मैंने दो लेंथ का, और फिर मैंने एक और थ्री लेंथ का एक और वेक्टर बना दिया, ठीक है, थ्री लेंथ का एक और वेक्टर बना दिया, तो टक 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 टक, तो बेसिकली इससे मैं क्या बना सकता हूँ, ये दोनों ऐसे हैं तो पैरेललोग्राम बनेगा, रेक्टेंगल ही बनेगा, तो पैरेललोग्राम बन गया, ठीक है। अब मान लो कि एंगल है थीटा, ठीक है, मान लो ये एंगल है थीटा, तो एक्चुअली मैंने उतना अच्छा नहीं बनाया इसको, एवरीवन प्लीज सी, मैंने उतना अच्छा नहीं बनाया इसको, तो मैं पैरेललोग्राम की तरह बनाता हूँ इसको, पहले बिल्कुल फेस करके, ये ऐसे है तो इसको भी ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है, नॉट लुक्स लाइक अ पैरेललोग्राम। तो बेसिकली इसका मतलब समझो, अब अगर मैं बोलता हूँ कि ये ए वैक्टर है, ठीक है, और ये बी वैक्टर है, तो बेसिकली इसका जो एरिया है ना, ध्यान से सुनना मेरी बात, ये जो एरिया है, दो वेक्टर एक पैरेललोग्राम बनाएंगे, है ना, पैरेललोग्राम या रेक्टेंगल, रेक्टेंगल इज ऑल्सो पैरेललोग्राम बाय द वे, है ना। तो इसका जो भी एरिया है ना, इसका जो भी फलाना एरिया है, ध्यान से देखो, ये जो भी एरिया है ना, तो ये जो एरिया है, ध्यान से देखो, ये जो एरिया है ये आपका आएगा, मैं आपको बताता हूँ, ये ज्योमेट्री है, ये एरिया आपका आएगा ए बी साइन थीटा, ए इंटू बी इंटू साइन थीटा, ये इसका एरिया आ जाएगा। ऐसा ये एरिया क्यों आएगा ये भी बताता हूँ, पहले सुनना ये एरिया क्यों आता है, क्योंकि ये तो आपका ए है, ठीक है, और ये बेस है आपका बी, ठीक है। तो अब इस वेक्टर को मैं अगर यहाँ पे फेंकता हूँ, ध्यान से देखना, तो ये इसकी हाइट क्या हो गई, ये तो बी कॉस ए कॉस थीटा है, ये ए साइन थीटा है, तो ये आपका आ गया ए साइन थीटा, सिंपल है ना, कोसाइन स्टिक्स, तो ये लेंथ हो जाएगी ए कॉस थीटा और दूसरी वाली ए साइन थीटा, सॉरी ए साइन थीटा, ठीक है। तो बेसिकली क्या आपको समझ में आ रहा है, पैरेललोग्राम का एरिया क्या होता है, हाइट इंटू बेस, हाइट इंटू बेस, हाइट क्या है ए साइन थीटा बी, तो बेसिकली एरिया ऑफ अ पैरेललोग्राम जो ए और बी है वो ए बी साइन थीटा होता है ना, ये एरिया। अब ये समझ गए, ए है और ये बी है और ये थीटा है, तो इसका एरिया ए बी साइन थीटा है। अब मान लो, फॉर एग्जाम्पल मान लो कि यार ये टू है, ये थ्री है, इस थीटा को मैं ले लेता हूँ 30 degrees, ठीक है, इस थीटा को मैं ले लेता हूँ 30 degrees, तो इसका एरिया क्या आएगा, जल्दी से बताओ एरिया क्या आएगा, 2 into 3 into 30 आएगा, साइन 30, 2 into 3 into sin 30, तो ये एरिया क्या आएगा, 2 into 3 into sin 30 degrees, तो ये क्या आ गया, 3, समझ में आ गया, ये एरिया क्या है, 3, ये एरिया 3 के बराबर है, 3 units लिख रहा हूँ, 3 unit square, ये इसका एरिया है। तो बेसिकली भाई साहब, एवरीवन अंडरस्टैंड दिस, तो ये जो ए क्रॉस बी, एवरीवन प्लीज सी, ए क्रॉस बी क्या होगा, ए क्रॉस बी, मैं अपना हाथ ऐसे घुमा रहा हूं, ए क्रॉस बी एक वेक्टर होगा जो 3 unit का होगा, ऐसे एक डंडा निकल रहा है 3 unit का, और उसका डायरेक्शन, वेक्टर के लिए आपको यूनिट चाहिए और डायरेक्शन चाहिए, दो चीजें चाहिए। तो बेसिकली ये प्लेन है आपका, इसमें एक वेक्टर पड़ा है, एक वेक्टर यहां पे पड़ा है। अब आप अपना राइट हैंड लो, और ए क्रॉस बी है ना, अगर आपको ए क्रॉस बी निकालना है, ये ए क्रॉस बी निकालना है, तो ये कितना बड़ा होगा, 3, ये ए बी साइन थीटा जितना बड़ा होगा, इसका मैग्नीट्यूड है ए बी साइन थीटा, और ये होगा परपेंडिकुलर टू बोथ ऑफ देम, इन दोनों के परपेंडिकुलर होगा इनसाइड, क्योंकि ए से बी जाता हूं तो मेरा थंब कैसे जा रहा है, देखो यहां पे ए से बी मैं घुमा रहा हूं उंगलियां, तो थंब अंदर जा रहा है, तो बेसिकली ये अंदर जाता हुआ होगा, तो बेसिकली ये देखो, अगर तीर कमान अंदर जाता है तो फाड़ता हुआ जाता है, अगर निकलता है कुछ भी, सो दिस इज इन द प्लेन, और अगर कुछ निकल रहा होता है तो हम ऐसे सिग्निफाई करते हैं, ये बिंदी लगा देते हैं यहाँ पे कि ये निकल रहा है, तीर अगर निकलता है, तीर मतलब वो जो बो एंड एरो होता है ना, तो ऐसे ऐसे मारूंगा तो ऐसे फटता हुआ जाएगा, ठीक है। चलो, आई होप आपको समझ में आ गया कि क्या होता है ये वेक्टर, है ना, आपको ये समझ में आ गया, ये मैंने बहुत ही बेसिक और एक अच्छा सा एग्जाम्पल लेके समझाने की कोशिश की है, ओके, वैसे जनरली मैं ऐसे समझाता नहीं। तो बेसिकली ये आपका ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, ये जो एरिया है इट इज ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड, ये ए बी साइन थीटा के बराबर है, ओके, ए बी साइन थीटा के बराबर होता है ये, है ना, ए डॉट बी, अभी आपको पता होना चाहिए कि ए डॉट बी
है ना, जैसे वो ए बी कॉस थीटा होता है, तो यहाँ पे इसका मैग्नीट्यूड ए बी साइन थीटा के बराबर होता है, एक नंबर है, क्योंकि मैंने मॉड लगा दिया तो एक नंबर है। बट ए क्रॉस ए वेक्टर क्रॉस बी वेक्टर इज अ वेक्टर, ये वेक्टर देता है तुम्हें। तो बेसिकली अब यहाँ पे देखो ये एक प्लेन है, अब मैं ए से बी ऐसे करता हूँ तो वेक्टर ऐसे आता है, इन दोनों के परपेंडिकुलर। सो दिस इज परपेंडिकुलर टू दिस एंड दिस इज ऑल्सो परपेंडिकुलर टू दिस, ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग है। और भी इंटरेस्टिंग करते हैं इसको, ठीक है, ये ए क्रॉस बी है, तो बी क्रॉस ए क्या होगा, अगर मैं बी और ए से करता तो इसके नीचे आता बी क्रॉस ए, वो भी इसके बराबर ही होता, ऑपोजिट वेक्टर होता, ठीक है। अब ये आपके नोट्स के लिए है, ये जो ये शीट ऑफ पेपर है, ये एक शीट ऑफ पेपर है, इस पे एक ए वेक्टर यहाँ पे, एक बी वेक्टर यहाँ पे, तो ए से बी, ये शीट पे देखो, ए से बी ऐसे करता हूँ तो वेक्टर ऊपर आता है, तो ये ए क्रॉस बी वेक्टर परपेंडिकुलर टू बोथ ऑफ देम है, इसके भी परपेंडिकुलर है, इसके भी परपेंडिकुलर है, दोनों के परपेंडिकुलर है, समझ में आ गया, दोनों के परपेंडिकुलर है, समझे में। चलो 3D में थोड़ा दिखाने की कोशिश करता हूँ, एवरीवन लेट्स ट्राई, आज हम इस डब्बे को थोड़ा बिगाड़ देंगे, वी विल ट्राई टू बिगाड़ोफाई दिस डब्बा। अब ध्यान से देखो, इस पे ना ये एक वेक्टर है, ये एक वेक्टर बना रहा हूँ मैं, दिख रहा है, ये एक वेक्टर बन गया और ये एक वेक्टर बन गया, तो बेसिकली ए डॉट भी ऐसा होगा, समझ गए, ए डॉट भी ऐसा होगा, अगर एक वेक्टर यहाँ पे है, ओके, एक वेक्टर यहाँ पे है, रुको, एक वेक्टर मैंने यहाँ पे डाला है ना, ये एक वेक्टर है, ये दूसरा वेक्टर है, प्लीज सी, तो ए डॉट बी, अगर ये ए है और ये काले वाले देखो, काले वाले, ए से बी ऐसे घुमाऊंगा तो ऐसे वेक्टर मिलेगा, और ये वेक्टर कितना लंबा होगा, ये पैरेललोग्राम जो बन रहा है उसके एरिया के बराबर होगा। चलो विजुलाइज कर लिया, उतना काफी है, क्योंकि मैं बताऊं सही में तो बच्चे विजुलाइज ही नहीं करते, बहुतों को ये पता ही नहीं होता, एंड तक नहीं पता होता, ठीक है। फन फैक्ट, मुझे भी 11th में नहीं पता था, 12th में पता चला था, ठीक है। चलो एवरीवन, बट क्वेश्चन सारे हो जाते हैं फिजिक्स के इसके बिना भी, ओके। तो ये क्या है, ए वेक्टर क्रॉस बी वेक्टर इज ए इंटू बी इंटू साइन थीटा, ये उसका लेंथ है, मैग्नीट्यूड कितना, ए बी साइन थीटा, तो इसकी लेंथ क्या होगी, ए बी साइन थीटा इसकी लेंथ होगी, ये एक नंबर है, इसका डायरेक्शन क्या है, ये एक वेक्टर होता है, अगर मैंने डंडे लगा दिए मतलब वो नंबर है, ठीक है। इसीलिए ए डॉट बी इज इक्वल्स टू ए बी साइन थीटा, और ये यू कैप इज द यूनिट वेक्टर विच इज परपेंडिकुलर टू ए डॉट बी, ठीक है, डायरेक्शन भी आपको समझ में आ गया, ठीक है। राइट हैंड थंब रूल यही समझा रहा है कि अगर मुझे ए क्रॉस बी निकालना है तो ए से बी ऐसे करूंगा मैं राइट हैंड को, और ये मुझे डायरेक्शन मिल जाएगा, ठीक है। 3D में फील करो इसको, 3D में फील करो। ओ माय गॉड, वी आर एट 399 लाइक्स, वी एम फॉर 400 लाइक्स, बच्चों दैट इज ऑसम, वी आर जस्ट वन लाइक अवे फ्रॉम आर टारगेट, नो प्रॉब्लम, एक तो हम ही कर देंगे, चलो अमेजिंग। सो लेट्स एम फॉर 425 लाइक्स इन द लास्ट, आई थिंक 5 मिनट्स बचे हैं, उसके बाद गॉड ऑफ केमिस्ट्री की क्लास है, पारस सर की क्लास है, और इस पे गौर फरमाइए प्लीज एवरीवन। ए बी, ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, तो ये ए क्रॉस बी होगा वेक्टर, है ना, परपेंडिकुलर टू बोथ ए एंड बी, है ना। दूसरी चीज, अब ऐसे भी कर सकते हो, अगर यहाँ पे एक ढक्कन होता, ढक्कन को मैं ए से भी खोलता, ठीक है, अगर ये ढक्कन है, इसको मैं ए से भी खोल रहा हूँ ऐसे, तो ऊपर जा रहा है ऐसे, ढक्कन को भी विजुलाइज कर सकते हो, यहाँ पे एक ढक्कन रखो और ऐसे ऐसे खोलो, ठीक है, ढक्कन को भी खोलो, मतलब ढक्कन को खोलो, या बेटर ये रहता है, हाथ है अपना, ए से भी घुमाओ, देख लो कि थंब कहाँ पे, राइट हैंड, लेफ्ट हैंड मत कर देना, अनाड़ी करते हैं। चलो ऐसे भी कर सकते हो, बट अगेन इस पे मैं नहीं आऊंगा अभी, वो काफी है, ओके। चलो दिस इज फॉर योर नोट्स, आप देख लेना, आपकी इंक्विजिट, मतलब इफ यू आर वेरी इंक्विजिट अबाउट इट, यू कैन एक्चुअली सी दिस। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ क्रॉस प्रोडक्ट, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की बात कर लेते हैं। तो अगर ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, तो ये ए क्रॉस बी है, ओके, इसको मैं सी वेक्टर बोल देता हूँ, ठीक है। ये इस वेक्टर को, ये भी तो एक वेक्टर है, तो ये सी वेक्टर है, ये ए क्रॉस बी के बराबर है। इसकी लेंथ कितनी है, ए बी साइन थीटा के बराबर है, जो पैरेललोग्राम, अगर मैं इससे पैरेललोग्राम बनाता हूँ, जो भी एरिया है उस एरिया के बराबर, मान लो एरिया 10 है तो 10 लेंथ का होगा, और ऐसे होगा, ए क्रॉस बी, डायरेक्शन भी पता चल गया, तो आपको इस वेक्टर के बारे में सब कुछ पता है, क्रॉस वेक्टर के बारे में सब कुछ पता है। डॉट प्रोडक्ट इज द सिंपलेस्ट, ए बी साइन थीटा नंबर है खाली, खत्म करो, ओके। और प्रोजेक्शन से भी समझ गए, है ना, कोसाइन स्टिक्स, और इसमें क्या है, इसमें एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम और डायरेक्शन आप निकाल सकते हो। आगे बढ़ते हैं, बहुत एम्फसाइज कर रहा हूं क्योंकि इसको रिवाइज नहीं किया तो सब वेस्ट हो जाएगा, रिवाइज जरूर करना बच्चों, ओके, प्रॉमिस मी राइट नाउ दैट यू विल रिवाइज दिस लेक्चर, जल्दी अभी क्या, अभी लिखो दैट आई प्रॉमिस माई सेल्फ, डोंट प्रॉमिस मी, प्रॉमिस योर सेल्फ, ओके। अपने आप से प्रॉमिस मत तोड़ना कभी भी, अपने आप से प्रॉमिस कभी मत तोड़ना, प्रॉमिस दैट यू हैव टू डू दिस, ओके, यू हैव टू रिवाइज दिस, कल रिवाइज करना, स्लीप ओवर इट एंड रिवाइज दैट दिस टुमारो मॉर्निंग, द फर्स्ट थिंग, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, A क्रॉस B इज नॉट इक्वल टू B क्रॉस A,
ए क्रॉस बी इज नॉट इक्वल टू बी क्रॉस ए, क्योंकि मैग्नीट्यूड में दोनों सेम है, ए क्रॉस बी यहां पे है, बी क्रॉस ए करूंगा तो नीचे वाला वेक्टर है, तो ये 10, ये 10 नीचे है, तो बेसिकली ये दोनों वेक्टर इक्वल हैं, ये दोनों वेक्टर इक्वल हैं बट ऑपोजिट हैं, एवरीवन ये दोनों वेक्टर इक्वल हैं ऑपोजिट हैं, इन दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है, ए बी साइन थीटा, ये भी क्या है, ए बी साइन थीटा, बट यार एक ऊपर है एक नीचे, दोनों एक दूसरे को मार देते हैं, ठीक है, ए क्रॉस बी इज नॉट इक्वल टू बी क्रॉस ए बट ऑपोजिट है तो कोई बात नहीं है, ए क्रॉस बी इज द नेगेटिव ऑफ बी क्रॉस ए, ठीक है, ये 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 अगेन डंडा नहीं लगाया यहां पे, ठीक है, इट्स मॉड में इक्वल है दोनों, दोनों की लेंथ सेम है, ए बी साइन थीटा, ए बी साइन थीटा, बट मैग्नीट्यूड मतलब डायरेक्शन में ऑपोजिट है. 450 लाइक्स, अमेजिंग गाइस, अमेजिंग, वाओ, ऑसम, नेक्स्ट टाइम टारगेट 500 का रखेंगे. नाउ लेट्स मूव ऑन एंड लेट्स हैव अ लुक एट दिस. सो ए डॉट ए इज ऑलवेज जीरो, क्यों ए डॉट ए क्यों जीरो है, प्लीज ध्यान से देखो, कोई बड़ी बात नहीं है, ये ए है, ये ए है, पैरेललोग्राम का एरिया क्या होगा, जीरो, नहीं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है यार, ए वेक्टर क्रॉस ए वेक्टर विल बी ए इंटू साइन जीरो, साइन जीरो डिग्रीज, इन दोनों के बीच में एंगल कितना है, जीरो डिग्रीज का, तो ये जीरो है, सिंपल है ना. सिमिलरली आई क्रॉस आई, आई वेक्टर, आई कैप ऐसे होता है वेक्टर, आई कैप क्रॉस आई कैप ये भी जीरो होगा, आई कैप क्रॉस आई कैप भी जीरो होगा, बिकॉज दैट विल बी वन इंटू यूनिट वेक्टर होता है एक्स डायरेक्शन में, वन इंटू साइन जीरो, ये भी जीरो हो गया है ना. बट आई क्रॉस जे, नाउ दिस इज एन इंपॉर्टेंट थिंग, आई क्रॉस जे कैसे निकालेंगे, अब अगर ये आई है ओके और ये जे है, अगर ये आई है और ये जे है, आई क्रॉस जे निकालो एवरीवन, आई क्रॉस जे, आई क्रॉस जे कैसे निकालोगे, सो दिस विल बी वन इंटू साइन 90 डिग्रीज, वन इंटू साइन 90 डिग्रीज विच इज वन, बट डायरेक्शन आई क्रॉस जे, आई से जे, देखो ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये जेड एक्सिस, तो ये क्या होगा, आई क्रॉस जे विल बी अ वेक्टर ऑफ यूनिट लेंथ वन, है ना, वन, क्योंकि यहां पे देखो ये वन यूनिट स्क्वायर का एरिया बन रहा है और ये यहां पे है, आई क्रॉस जे कहां पे, के डायरेक्शन में, तो क्या आता है, अब यहां पे देखो आई क्रॉस जे इज इक्वल्स टू के, आई क्रॉस जे इज इक्वल्स टू के, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इस पे प्रैक्टिस करना, आई क्रॉस आई इज जीरो है ना, जे क्रॉस जे जीरो, के क्रॉस के जीरो, बट अगर कुछ भी और होगा, आई जे से के मिलेगा, जे के से आई मिलेगा, ये कैसे करते हैं, कैसे समझते हैं इसको, ओके जैसे एक और करके देखते हैं, लेट्स ट्राई टू डू के क्रॉस आई, बच्चों लेट्स ट्राई टू डू के वेक्टर क्रॉस आई वेक्टर, ये जेड है तो मैं के क्रॉस आई करता हूं तो मुझे जे मिलता है, बट अगर मैं आई क्रॉस के करता हूं, आई क्रॉस के करूंगा तो माइनस जे मिलेगा, आई क्रॉस के करूंगा तो माइनस जे मिलेगा, बट क्या मैं हमेशा ऐसे विजुलाइज करूंगा, मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताता हूं जिससे आप सारे निकाल सकते हो, मैं एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे सारे निकाल सकते हो, आप आई हो जे हो कुछ भी हो, बस इस चीज को याद रख लेना, इस चीज को याद रख लेना कि यार ये आई क्रॉस जे करूंगा क्लॉकवाइज होगा, पहले लिख दो क्लॉकवाइज में, क्लॉकवाइज में लिखो आई जे के लिख दो, ओके अब जैसे मैंने आई जे के लिखा, अब निकालो आई क्रॉस जे तो मुझे तीसरा वाला मिलेगा, ये तो मुझे पता है तीसरा वाला मिलेगा, बट साइन नहीं पता, प्लस माइनस ये साइन नहीं पता है ना, तीसरा वाला मिलेगा, आई जे से के मिलेगा, बट आई जे में क्लॉकवाइज है ओके तो मुझे के मिलेगा, ओके अब दूसरा ले लेते हैं कुछ भी, ये जे और ये आई ले लेते हैं, जे आई, जे और आई एंटी क्लॉकवाइज हो गया तो मुझे के मिलेगा बट नेगेटिव में मिलेगा, समझ में आ गया, बस इतना सा याद रख लो, नहीं तो अल्फाबेटिकली भी याद रख सकते हो कि अगर मैं अल्फाबेटिकली चल रहा हूं, ये तो किसी भी बुक में नहीं मिलेगा, ये मैंने एज अ स्टूडेंट याद किया था इसको, ये अल्फाबेटिकली आई जे के है ना, ऐसे रेपिटेशन में आई जे पे के पॉजिटिव होगा, बट अगर जे आई तो के, ये अल्फाबेटिकल नहीं हुआ, जैसे अब मैं आपको बताता हूं, अगर मेरे को कोई बोले के क्रॉस आई, आई जे के आई, आई जे के आई जे के आई जे के आई जे के आई, तो ये मुझे जे मिलेगा, ठीक है, क्योंकि के आई सेम ऑर्डर में, बट अगर मुझे कोई बोलता है जे क्रॉस के, ओके जे के बाद क्या आता है, जे के बाद आई आता है पॉजिटिव, बट अगर मुझे कोई बोलता है आई क्रॉस के, आई क्रॉस के, यार आई के तो कभी साथ में नहीं आता, आई के तो कभी साथ में नहीं आता, तो इससे मुझे माइनस जे मिलेगा,
ठीक है, आई के नहीं होता तो माइनस जे मिलेगा. प्लीज सी, आई के एंटी क्लॉकवाइज, ऐसे समझो या ऐसे समझो. सो गाइज दैट्स अबाउट इट. पारस सर की क्लास स्टार्ट हो रही है, ये रिवाइज कर लेना और ये प्रॉपर्टी से हम नेक्स्ट टाइम स्टार्ट करेंगे. ठीक है, अब प्लीज इस बटन को तहस नहस कर देना, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब. ये लाल बटन दब जाना चाहिए और ये घंटा बज जाना चाहिए और ये पीडीएफ आपको थोड़ी देर में मिल जाएगी. सो आई होप यू आर मेकिंग नोट्स. डू रिवाइज दिस. थैंक यू सो मच गाइज, लव यू ऑल. लास्ट सेशन ऑफ वेक्टर्स टुमारो, एक क्विज भी करेंगे. बाय.